Vaishali with Easy English। अल्फ़ाबेट्स में आज हम डी लिखना सीखेंगे। कैपिटल लेटर्स में डी की फॉर्मेशन कैसे होती है, स्मॉल लेटर्स में डी कैसे लिखा जाता है और डी की क्या साउंड है। डी लिखने के लिए 4 लाइनर पेज पर फर्स्ट 3 लाइन में हम 1 लिखते हैं और फिर एक सेमी सर्कल के जरिए उसको लिखा जाता है। दिस इज द फॉर्मेशन ऑफ डी। डी को इस तरह लिखा जाता है, पहले फर्स्ट 3 लाइन्स में 1 लिखा और फिर एक सेमी सर्कल के जरिए उसको मुकम्मल शक्ल दे दी। स्मॉल लेटर्स में डी हम कैसे लिखेंगे, एक सेमी सर्कल बनाया 2 लाइन्स में और फर्स्ट 3 लाइन्स में हमने उस पर 1 लिख दिया। 1 उसके साथ जोड़ के लिखेंगे तो वो डी की शक्ल बन जाएगी। कैपिटल लेटर्स में डी और स्मॉल लेटर्स में डी। डी साउंड करता है ड, ड, डेट, ड, डियर, ड, डेस्क, ड, डिश। सो फ्रेंड्स, ड के साथ हम मजीद कुछ वर्ड्स बनाने की कोशिश करते हैं। ड, डॉल, डॉल, ल, डॉल, ड, देखिए कैसे लिख रही हूं मैं, ड, ओ, ट, डॉट, ड, ए, den, d, d, e, s, s, k, k, disc, disc, doll, dot, den, डिस्क। सो फ्रेंड्स, आज हमने कैपिटल लेटर्स में डी की फॉर्मेशन सीखी, स्मॉल लेटर्स में कैसे लिखते हैं ये सीखा और डी के साथ कुछ वर्ड्स भी बनाने सीखे। आप भी डी की साउंड ड के साथ कुछ वर्ड्स की प्रैक्टिस करें। लाइक एंड शेयर आवर वीडियो एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। अल्लाह हाफिज़।